कि 8वें गर्भ की बारी थी और कंस के यहाँ तैयारी थी। 8वें गर्भ की बारी थी, कंस के यहाँ तैयारी थी। राजा था पहरे तारी में और जेल में बिन बिचारी थी। अर्धित सा घनघोर घटा, बूंदों की नगर विधि थी। श्रोतागढ़ वह संसार पूज भादों की कृष्ण अष्टमी थी। भादों का महीना है माताओं, तिथि अष्टमी है, दिन बुधवार है, रात्रि के 12 बजने वाले हैं। इधर माताओं पहरेदार पे पहरेदार लगा दिए कंस ने और कंस कारागृह में प्रवेश हो गया। माताओं देवकी से कहा, बहन देवकी हमारी तेरी कोई दुश्मनी नहीं है, तू एक बच्चे को जन्म और दे दे, तुझे कारागृह से मुक्त कर देंगे, तुझे कारागृह से निकाल देंगे, मेरी तेरी कोई दुश्मनी नहीं। देवकी बोली भैया जब बच्चे का जन्म होगा तब मैं बता दूंगी। माता बहनों कंस कहने लगा तू बच्चे को जन्म नहीं देगी, तेरे पेट को चाक कर देंगे, पेट को फाड़ देंगे, बच्चे को बाहर निकाल देंगे। माता उसी समय देवकी डरने लगी और पापी कंस ने कटारी रख दी। जब पेट पर कटारी रख दी, देवकी से कहा तेरे पेट को फाड़ के बच्चे को बाहर निकाल देंगे, क्योंकि आग में बच्चा है, इससे मुझे खतरा है, डर है, भय है, ये हो सकता मेरी मृत्यु का कारण बने। आरे जने पेट पे धर दई रे तारी, बालक नाई जने प्यारी। देवकी बोली भैया मत बोले कड़वी बोली, तासे में दे कोई बिसरी रे गोली। एक दिन तेरी रे आमा डोली, संग संग खाओ तो संग संग खेली। उसी समय कंस ने धक्का मार दिया, देवकी पेट के बल जमीन पर गिरी। माताओं प्रसव का समय है, माताओं पीड़ाएं पर पीड़ाएं आ रही हैं। देवकी जेल खाने में लोडी लोडी डोल रही है। माताओं देवकी की जान जा रही है प्यास के कारण। कंस तो पैर पटकता हुआ चला गया, बोल गया पहरेदारों से पैरा हमेशा सावधानी से रखना, होश में रहना। देवकी के गर्भ से बच्चा हो मुझे तत्काल अवगत कराना, मैं दौड़ा चलाऊंगा, बच्चे को मार डालूंगा। देवकी बोली अपने प्राणपति वसुदेव से पिया जान जा रही, पानी पिला दो, पिया जान जा रही, प्यास के कारण मेरी जान जा रही है, घूंट पानी दे दो। वसुदेव जी कहने लगे हे प्रिय, तेरा भैया पत्थर की शिला से मुझे बांध गया, अब मेरा तिलवर शरीर नहीं हिल रहा है, मैं करूं तो करूं क्या। बोले वसुदेव। देवकी बोली पिया अरे का पानी पिया दो मेरे सैया, आई जाओ पास छू प्यारे भैया। अरे क्या मेरे नाथ रे दया नहीं
बसदेव जी कहते देवी रोने से कुछ नहीं होगा, परमात्मा का ध्यान करो, वही तुम्हारी नाव को पार लगाएंगे। उसी समय माता बहनों देव की जेल खाने में लोटी लोटी डोल रही हैं कि अरे जगे उठत उदर में पीर और दुखिया बिलख बिलख रोबते। जिया जेल में रुदन मचावे, जय कोई नहीं वीर बनावे। जिया अरे सब बिन से भाई अधीर, दुखिया बिलख बिलख रोबत है। रो रही माता बहनों। उसी समय भगवान ने भादों का महीना तिथ अष्टमी दिन बुधवार रात्रि के 12 बज रहे हैं, रिमझिम फुहार पड़ रही है। बहनाओ भगवान ने योग माया को आदेश दिया, सारे संसार को योग माया ने गहरी निद्रा में सुला दिया, निद्रा का प्रकोप कर दिया। सारी माता बहनों गहरी निद्रा के प्रकोप से योग माया ने सारे सृष्टि के ऊपर वो भयानक निद्रा का प्रकोप किया कि सभी लोग सोते ही रहे, सब लोग सो गए और इधर रिमझिम बूंदें पड़ रही हैं। भादों का महीना अष्टमी दिन बुधवार रात्रि के 12 बज रहे। 12 बजे माता बहनों देव की बसदेव जो कारागृह में जेल में रो रहे हैं, बिलख रहे हैं, तड़फ रहे हैं। देवकी के उधर में पीड़ाएं पर पीड़ाएं हो रही है, प्रसव का समय है। भगवान प्रकट होते ऐसा मालूम पड़ा जैसे चंद्र उदय हुआ हो। जेल खाने में देव की बसदेव बोले प्रभु कौन है आप? बोले अहम ब्रह्मस्मि, मैं ब्रह्म हूँ, जगत की पीड़ा दूर करने के लिए आ रहा हूँ, आ रहा हूँ, आ रहा हूँ। आप लोगों को एक काम करना पड़ेगा। बोले क्या करना पड़ेगा? बोले रात ही रात में मुझे अगर मेरी खैरियत चाहते हो तो गोकुल में बाबा नंद के यहाँ पहुंचाना है। देव की बसदेव बोले मैं तो प्रकटे पक्षी की तरह तड़फ रहे, हम क्या कर सकते प्रभु? बोले कोई बात नहीं, सब ठीक हो जाएगा। इतने शब्द कह के भगवान तो अंतर ध्यान हो गए। इसी के साथ ही साथ श्रीमान मानवेंद्र जो कछुआई, जो हमारे मानवेंद्र अध्यापक साथ मास्टर साहब जी 101 मुद्राएं देके व्यासपीठ को सम्मानित